अगर आपको तेज़ खांसी आ रही है, बंद नहीं हो रही है, या आपके बच्चे को जो है तेज़ खांसी आ रही है, बंद नहीं हो रही है, तो उसके लिए आप ये विक्स लगाइए। विक्स वेपोरब तलवों में रगड़ लीजिए और हथेलियों में खूब अच्छी तरह से रगड़ लीजिए। खांसी आपकी तुरंत बंद हो जाएगी, चाहे कितनी भी तेज़ खांसी आ रही हो। अगर आपके बच्चे को आ रही है तो ये बच्चों वाली विक्स आती है, विक्स वेपोरब, ये उनको लगाइए, खांसी उनकी तुरंत बंद हो जाएगी। वीडियो अगर यूजफुल लगे तो चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।